पुराणों में एक ही लेटे हुए हनुमान जी के मंदिर का विवरण प्राप्त होता है, जो उत्तर प्रदेश के प्रयागराज के संगम तट पर स्थित है। गंगा यमुना के जलस्तर में वृद्धि से रविवार की शाम को गंगा त्रिवेणी बांध स्थित बड़े हनुमान के गर्भगृह में प्रवेश कर मां गंगा ने हनुमान जी को कराया स्नान। आपको बता दें कि हर साल मां गंगा हनुमान जी को स्नान कराने आती हैं। मां गंगा के हनुमान जी को स्नान कराने को बहुत ही शुभ माना जाता है। हनुमान जी के गर्भगृह में गंगा के प्रवेश करते ही भक्तजनों के जयकारे गूंजने लगे। सैकड़ों श्रद्धालु की मौजूदगी में अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष महंत नरेंद्र गिरी ने दूध, दही, घी, मध, फूल इत्यादि सामग्री से विशेष आरती पूजा की। इसके बाद बड़े हनुमान को विश्राम के लिए चादर से ढक दिया गया। मंदिर के बाहर हनुमान जी की छोटी प्रतिमा रखवा दी गई ताकि बाढ़ के दौरान श्रद्धालु दर्शन कर सकें। रात करीब 8 बजे बड़े हनुमान के दरबार में गंगा के प्रवेश करने के बाद प्रतिमा के ऊपर सफ़ेद चादर बिछा दी गई। इसी के साथ मंदिर के गर्भगृह में रखी हनुमान जी की छोटी प्रतिमा को ऊपर वाले मंदिर में ले जाकर स्थापित कर दिया गया। बाढ़ रहने तक बड़े हनुमान मंदिर में पूजा अर्चना का क्रम बंद रहेगा, लेकिन प्रतीकात्मक प्रतिमा के साथ ऊपर वाले हनुमान मंदिर में दर्शन जारी रहेगा। प्रयागराज में मान्यता है कि गंगा जब भी बड़े हनुमान के पांव पखारने आती हैं, तब उसे मंगलकारी एवं शुभ माना जाता है। अद्भुत नज़ारा है, अद्भुत नज़ारा है। आप देखिए, ये भगवान राम ने जब शंकर जी हनुमान जी कहा जा विश्राम करिए, तो हनुमान जी ने ये कहा कि गंगा मैया का स्नान कैसे होगा। शंकर जी ने कहा गंगा मैया कहीं रहेंगी, आपको स्नान कराएंगी। तो इसीलिए आज गंगा मैया हनुमान जी को स्नान कराने आई हैं। ये हमारी परंपरा है। घृत से, दूध से, दही से, फल से जब वर्तमान महंत वहाँ की पूजा अर्चना करते गंगा मैया सकाना की।